हाय गाइस, मैं हूं गौरव और आप मेरे पीछे देख रहे होंगे कि ये मेरा गैस चूल्हा है। ये प्रॉपर तरीके से ये जल नहीं रहा है, ये स्लो जल रहा है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ कैसे अपने चूल्हे को खुद से साफ़ करके इसको सही से जला सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये कितना स्लो जल रहा है और फिर मैं बताऊँगा कि कैसे इसको साफ़ करते हैं और फिर टेस्ट करते हैं साफ़ करने के बाद ये प्रॉपर तेज़ जलता है कि नहीं। देखिए देखिए ये जल रहा है, ये फुल फ्लेम पे है और फिर भी देखिए कितना स्लो जल रहा है। पूरी ये मैंने फुल कर दिया है फिर भी ये स्लो जल रहा है और ये स्लो पे इतना हो जाता है और फुल पे भी ये देखिए इतना ही जल रहा है, जो कि इतना नहीं जलना चाहिए। मतलब ये कुछ जाम है इसमें, तो इसे हम ठीक करेंगे और आप भी देखिए कैसे खुद से ठीक करते हैं। तो इसको सबसे पहले मैं इसे बंद करता हूँ। और हाँ, गैस चूल्हे का काम करने से पहले अगर आप उसकी सफाई कर रहे हैं खुद से तो सबसे पहले ध्यान रखिए कि इस रेगुलेटर को हमें ऑफ़ कर देना होगा, नीचे कर देना होगा। जैसे ये अभी ऊपर है तो खुला हुआ है, इसको नीचे कर दिया मतलब अब गैस सप्लाई बंद है। सबसे पहले इसको ऑफ़ कर लीजिए रेगुलेटर को, ताकि गैस की सप्लाई ऊपर ना जा पाए चूल्हे पे। इससे हम सुरक्षित रहेंगे। फिर काम कीजिए। तो पहले मुझे ये हटाना होगा। उल्टा करना होगा और ये पेज इसे खोलना होगा। इसे रख लीजिए। इसे बाहर निकाल लीजिए, इसे यहाँ रख लीजिए, इसे रख लीजिए। सो गाइस, आप देख पा रहे हैं ये गैस को मैंने उल्टा कर दिया और ये पाइप है जिसके थ्रू गैस आती है। और इस पे ये जो देख रहे हैं सामने छोटी सी चीज़ लगी हुई है, आपको क्लोज करके दिखाता हूँ। ये इसी नोज़ल से गैस बाहर आती है। सो गाइस, कभी कभी क्या होता है ये नोज़ल में कुछ जाम फंस जाता है जिसके कारण से गैस प्रॉपर नहीं आती है और फ्लेम स्लो चलता है। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा साफ़ करेंगे। साफ़ करने के लिए आप अपने घरों में नॉर्मल एक ये सेफ्टी पिन होता है, इसके थ्रू आप देख पा रहे होंगे मेरे हाथों में है ये सेफ्टी पिन, इसके थ्रू आप इसको साफ़ कर सकते हैं। सो अभी हम साफ़ करने जा रहे हैं, आप देखिए कैसे साफ़ करते हैं इसे। सो गाइस, आप देख रहे हैं यही नोज़ल है और यही छेद है, इसी में से गैस आती है और बर्नर में आती है और हम जलाते हैं। सो कभी कभी इसमें कचड़े फंस जाते हैं, छोटे छोटे डस्ट के पार्टिकल्स फंस जाते हैं, जिससे गैस प्रॉपर नहीं आती और गैस हमारी स्लो जलती है। तो हम इस पिन को इसमें डालेंगे और हल्का हल्का घुमाएंगे और जिससे कचरा छोटा मोटा जो भी फंसा होगा वो निकल जाएगा या हट जाएगा उस जगह से। सो ऐसे आप भी कीजिए। हल्के हाथों से कोई पतला पिन ले लीजिए, घर में पड़ा होगा, ऐसे आप कर सकते हैं जैसे ये मैंने कर दिया। सो गाइस, ये मैंने कर दिया और आप भी अपने से कर सकते हैं। और ये मैं ऐसा वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि कभी कभी हमारे घर में ऐसी गैस स्लो जलती है और हमें पता नहीं होता और हम दुकान वाले के पास ले जाते हैं और वो अच्छा खासा पैसा ले लेता है यही छोटी सी चीज़ करने का। सो जब भी हमारा गैस स्लो जले तो सबसे पहले ये सब छोटी मोटी चीज़ हमें खुद से कर लेनी चाहिए और इसके बाद भी अगर नहीं जले तो हमें दुकान वाले के पास ले जाना चाहिए। बट मोस्टली 90% केस में यही होता है कि कभी कभी ये जो होल है नोज़ल का इसमें जाम हो जाता है, क्योंकि देख सकते हैं बहुत छोटा है, तो काफ़ी पुराना हो जाने के बाद ठीक से सफाई ना होने से जाम हो जाता है, जिससे गैस सही नहीं जलती। तो ये हमें खुद से पहले कर लेना चाहिए और ज़्यादातर केस में ये सही हो जाता है। तो आप भी ऐसे कीजिएगा। अब मैं ये कर चुका हूँ इसकी सफाई और अब हम चेक कर रहे हैं इसको फिर से जलाकर। जैसा कि मैंने ये अभी सफाई कर दिया है, अब मैं इसको प्रॉपर फिर से रिस्टॉल कर रहा हूँ सारी चीज़ें। जैसा कि ये बर्नर है
इस बर्नर को मैं फिर से इसमें लगाता हूँ। और ये आप अपना पेच लगा सकते हैं। देख लीजिए प्रॉपर तरीके से आप एक बार इसको टाइट कर लीजिए, और इसको ज़्यादा टाइट मत कीजिए, नॉर्मल टाइट करना होता है। और जैसा मैंने टाइट कर लिया, और एक बार चेक कीजिए कि प्रॉपर सही से नहीं सही है, ढीला ही होता है ये, और ये बस सपोर्ट के लिए होता है। और दूसरा वाला भी चेक कर लीजिए कि प्रॉपर लगा है कि नहीं, एक बार अगर उल्टा किया ये तो, और एक बार चेक कर लीजिए प्रॉपर कहीं से कुछ टूटा या लीक तो नहीं है। मैंने प्रॉपर चेक कर लिया, ये पूरा सही है। अब हम इसको वापस पलटने जा रहे हैं। और इस पे आप ये बर्नर लगा लो। और गाइस हम चेक करेंगे जलाकर कि ये प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। और इसे भी आप लगा लीजिए। और जो मैंने नीचे सिलेंडर का रेगुलेटर बंद किया था उसे भी आप खोल लीजिए। ये देखिए मैंने ये खोल लिया, इसे ऊपर कर दिया, ऑन हो गया। अब हम इसे चेक करेंगे कि ये चल रहा है कि नहीं। पहले इसका ये लगा लेते हैं प्रॉपर। सो गाइस अब हम ये भी लगा लिया। अब हम चेक करेंगे इसे जलाकर कि ये अब तेज़ जल रहा है कि नहीं। सब पहले देखे थे आप स्लो चल रहा था। अब सफाई करने के बाद कैसा जलता है देखते हैं। सो गाइस हम चेक करते हैं ये प्रॉपर जलता है कि नहीं। आप देख सकते हैं अब इसकी फ्लेम अभी प्रॉपर तरीके से जल रही है। सफाई करने के बाद आप खुद देखिए, मैं इसको फुल किया मैंने, पहले कैसे फुल पे स्लो जलता था, अभी आप देख सकते हैं सफाई के बाद ये कितनी अच्छी तरीके से जल रही है। पूरी फ्लेम स्लो करने पे पहले इतना जलता था, तेज़ करने पे फुल फ्लेम पे। अभी देखिए मैं फुल करता हूँ, ये देखिए सफाई के बाद ये पूरा प्रॉपर फ्लेम दे रहा है। इट मीन्स ये काम कर गया। सो गाइज़ आप भी ऐसे करके जैसे मैंने सफाई किया नॉर्मल सेफ्टी पिन के थ्रू, आप भी कर सकते हैं अपने गैस को साफ़ और अपना पैसा बचा सकते हैं। और मैं आपको बगल वाला भी जला कर दिखाना चाहता हूँ कि वो भी देखिए, वो भी प्रॉपर जल रहा है। देख सकते हैं दोनों कैसे प्रॉपर जल रहा है। सो गाइस आप देख पा रहे हैं ये मेरे पीछे दोनों चूल्हे अब प्रॉपर तरीके से जल रहे हैं साफ़ करने के बाद। तो आप भी खुद से अपने से चूल्हे को साफ़ कीजिए, और आप भी ऐसे अपना चूल्हे को ठीक से जला सकते हैं, आप अपना पैसा बचा सकते हैं। सो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे यूट्यूब पे पहले तो लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे यूट्यूब चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसी मैं आपको इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आता रहूँगा। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।